अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू महफूजाज कुकिंग चैनल। हम अपने चैनल पर बहुत सारी नई नई रेसिपीज़ लेकर आए हैं। आज देखें क्या लेकर आते हैं। आज हम चिकन बोटी कबाब बना रहे हैं। बहुत मज़े किए हैं। फिर चलें जी ये शुरू करते हैं। ये बहुत मज़े किए हैं। फिर चलें जी ये शुरू करते हैं। ये बोनलेस चिकन हमारे पास है। ये 500 ग्राम बोनलेस चिकन है। इसके हमने इतने छोटे छोटे पीस कर लिए, ज़रा बड़े बड़े साइज़ के, बहुत छोटे नहीं, बहुत मीडियम साइज़ के। इसको कर दिया। इसको मैंने जो है धो के अच्छी तरह से, और इसमें एक टीस्पून जो है जिंजर और गार्लिक का पेस्ट डाला था, 1 टीस्पून जो है हल्दी पाउडर डाल के, और इसमें आधा चम्मच नींबू का रस डाल के मैंने इसको मैरिनेट करके रख दिया था 1 घंटे के लिए। अब इसमें जो है मुझे थोड़ा और सामान डालना है, जो कि मैं इंग्रेडिएंट्स आपके सामने डाल देती हूँ। ये मैं आधा कप जो है दही डाल दूँगी इसके अंदर। ये जा रहा है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम करके। और जो है हमारे पास, हमने सॉल्ट नहीं डाला तो आधा टेबल स्पून हम डाल रहे हैं। आप अपने जायके के मुताबिक डालेंगे बस। और हमारे पास जो है हमें सिर्फ ये चीज़ डाल दी, और इसके बाद मिर्चें जो बाद में हम डालेंगे, ये इसको मिला के रख देते हैं। और 1 टेबल स्पून जो हम इसमें ऑयल डाल देते हैं। इसको आप अच्छी तरह से मिला के, और इसको 1 घंटा और रखेंगे ताकि बहुत चिकन में अच्छी तरह से चढ़ जाए, रच बस जाए सारा मसाला। ये चिकन की बोटी कबाब जो है ये बहुत मज़े की बनेगी। ये मलाई कबाब भी कहलाती है। उसमें हम अगर ज़रूरत पड़ी तो चीज़ भी डाल सकते हैं, और इसमें क्रीम भी डाल सकते हैं। ये हर तरह से बनती है, बहुत मज़े की बनती है। आगे का स्टेप जो है आपको बाद में दिखाएंगे। देखिए कितना अच्छा मसाला इसका बन गया। इसमें मैंने कोई ऐसी मिर्ची अभी नहीं डाली, मैं बाद में डालूँगी। ये टर्मरिक पाउडर जो है 1 टीस्पून वो भी गया। हमें 1 टीस्पून जो है मैं ये ब्लैक पेपर डाल देती हूँ। ये थोड़ी मोटी मोटी फ्रेश कट पीस के रखी है, ये इसमें डाल देती हूँ। ये सब मैरिनेट के लिए। और ये मेरे पास जो है थाइम है, ये भी 1 टीस्पून में डाल देती हूँ। अब इसको जो है मैं अच्छी तरह से 2 टेबल स्पून जो है मैंने लेमन जूस, इसमें थोड़ा सा सिरका भी मिला है, सब मिला के 2 टेबल स्पून बनाया है ये मिक्सचर। ये भी इसमें डाल देती हूँ और बस। और हमें कुछ नहीं डालना। इसको मैं अच्छी तरह मिक्स करके इसको रख दूँगी। इसको आप रख सकते हैं आधा घंटा, पौना घंटा, 1 घंटा, जितना भी आपके पास टाइम अवेलेबल हो, क्योंकि चिकन जो है वैसे भी ये पकेगी आगे। तो मैं तो 1 घंटे के लिए रख दूँगी ताकि मैं अपने दूसरे काम करूँ इसको अच्छी तरह से। लेकिन ये है, ये ज़रूरी नहीं है कि 1 आवर ही रखो, 30 मिनट्स भी इनफ है। और वर्स कम वर्स 15 मिनट्स तो रख ही दें आप इसको। चलें जी, ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया। देखें अब इसको हम कवर करके, हमने अपनी चिकन की बोटियों का मसाला लगा के रख दिया है फ्रीज में। अब जो है इसका हमने ग्रेवी बनाना है। इसके लिए हम ये तैयार कर रहे हैं ग्रेवी। इसमें मैंने दो प्याज़ें ली हैं, इसको मैंने बॉयल कर लिया। ये बॉयल इस तरह से छील के उसको बॉयल कर लिया। इसको इसमें डाल देती हूँ। ये हम इसको ग्राइंड कर लेंगे। इसका पानी भी मैंने संभाल के रखा है। इसका पानी इसी में थोड़ा यूज़ करती जाऊँगी पकाने में भी, ये ताकि जो इसका मिनरल्स हैं वो हमें पूरे मिल जाएं प्याज के। ये हो गया। इसके साथ साथ हमने 1 शिमला मिर्च, इसको इस तरह से पीस करके रखे हैं, वो मैं इसमें डाल देती हूँ। आप जो भी मिर्च डालना चाहें, मुझे शिमला मैंने डाली हुई है। इसमें जो है एक धनिया भी डाल देते हैं, ये आधा कप धनिया, ये भी गया। अब बस इसमें थोड़ा सा सॉल्ट डालते हैं और इसको ग्राइंड कर लेंगे। अगर पानी की ज़रूरत पड़ी तो हमने अपने ये प्याज का पानी डाल देना है इसके अंदर, और वैसे ज़रूरत पड़ेगी थोड़ी सी तो डाल देंगे। मैं इसको ग्राइंड कर लूँगी, ये हो जाएगी हमारी ग्रेवी। इसके बाद जो चिकन जो मसाला लगी हुई है तो उसको फिर पकाएंगे। मैं इसको ग्राइंड करके आपको दिखा देती हूँ। नहीं, हम अपनी चिकन बोटी के फर्दर स्टेप कर रहे हैं। ये जो है मैरिनेटेड चिकन, ये बाहर आ गई है। अब इसको मैंने जो है 1 टेबल स्पून पूरा जो है घी का डाला, और आधा टेबल स्पून मैंने सॉल्टेड अनसॉल्टेड बटर डाला है। ये गर्म हो चुका है, इसमें मैं अपनी चिकन डाल देती हूँ।
ये चिकन को जो है मैंने इसी तरह से चलाना है 5 मिनट तक। यहाँ पर दूसरी फ्राई है मेरे पास, मैंने इसको भी गर्म कर लिया है। इसमें 1 टेबल ये बटर जो हमारा गर्म हो चुका है, मेल्ट हो चुका है। तो अब इसमें जो हमने जो ग्राइंड करके रखा है, प्याज है, धनिया है, ये सब चीज़ में डाल देते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के। ये हमारी ग्रेवी बन रही है अपनी चिकन की बोटी कबाब की, जो चीज़ी बोटी कबाब होगी। इसमें हम ज़ाफ़रानी टेस्ट भी डालेंगे, ज़ाफ़रान जो हमने भिगो के रखा हुआ है वो भी डालेंगे इसके अंदर। इसके अंदर चीज़ भी जाएगा, क्रीम भी जाएगा। ये बहुत मज़े की बनेगी और झटपट बनने वाली। इसको ज़रा मुझे ग्रेवी बनाना है तो पकाना होगा। इसमें जो है मसाले डालने शुरू कर देते हैं। सॉल्ट तो हमारा डला हुआ है, मैं आधी टीस्पून और डालती हूँ क्योंकि इतना सारा ये मसाला डलेगा। और इसमें जो है सिर्फ मैं ब्लैक पेपर डाल देती हूँ 1 टीस्पून। और इसको जो है मैंने फुल फ्लेम पे रखा है। फुल फ्लेम पे ये पकेगा ताकि इसका पूरा पानी जो है वो ख़त्म हो जाए, ड्राई हो जाए। और हमें मसाला जो अच्छा थिक वाला मसाला मिल जाए। यहाँ पर हम अपनी इस चिकन को थोड़ा सा घुमा लेते हैं, जो कि हमने डाला हुआ है इसको पकने के लिए। इसको भी फुल फ्लेम पर रखा हुआ है। इसके पानी को पूरा ड्राई कर लेंगे, इसमें हमारी चिकन भी पक जाएगी। हमें चिकन जो है 70-75% हमें इसको पका देना है, बाकी फिर हम ग्रेवी में पका लेंगे इसको। इतना हमें जल्दी से इसका पानी ड्राई करना है, तो इसलिए मैंने फुल फ्लेम पे इसको रखा हुआ है। इसका बड़ा अभी से खुशबू आ रही है क्योंकि मैंने इसमें थाइम डाला हुआ है। और इसमें जो अभी हम ओरिगानो और थाइम थोड़ा और डालेंगे अपनी ग्रेवी में। आपके पास ये चीज़ अवेलेबल हो तो ठीक है, अदरवाइज नहीं, कोई बात नहीं, इसके बगैर भी चलेगा। मिंट लीफ भी हो तो वो पुदीने का पीसेस होते हैं, वो भी इसका यही काम करते हैं। अच्छा जनाब, हमारे पास हमने जो है 8-10 काजू और जो है 10-12 बादाम और 2 चम्मच जो है खोपरा, फ्रेश खोपरा, इस सब को मैंने सब पेस्ट बना लिया है। ये पेस्ट बना के ये भी मैं इसमें डाल दूंगी ताकि ये अच्छा रिच बन जाएगा। ये चीज़ अवेलेबल हो तो ठीक है। खोपरा तो आई थिंक इजीली मिल जाता है। अगर वो भी ना मिले तो फिर आप जो है खसखस जो होती है पपी सी, वो डाल दें, वो भी वही बात है। या फिर बर्स कम बर्स पीनट्स भी डाल सकते हैं। इससे बड़ा इसका मज़े का और मज़े का टेस्ट आ जाएगा। चिकन में बिल्कुल ही पानी ख़त्म हो चुका, थोड़ा सा था तो मैंने अपनी ग्रेवी में डाल दिया था। अब मैं इसमें जो देखिए अच्छी तरह से पक चुकी है, मैं इसमें ये प्याली रख देती हूँ और एक जलता हुआ कोयला डालती हूँ इसके अंदर। कोयला मैंने इसमें डाल दिया। थोड़ा सा मैं इसको घी डाल देती हूँ। इसको बंद कर देते हैं ताकि ये बारबेक्यू की खुशबू हमें दे दें। अब यहाँ पर आ जाते हैं, हमारी ये ग्रेवी तैयार हो गई है। अब इसमें जो मैंने 4 टेबल स्पून गाढ़ा गाढ़ा दही थोड़ा थोड़ा करके इसको भूनूंगी, डालती जा रही हूँ। ये भी फुल फ्लेम पर है, वो भी फुल, लेकिन इसकी फ्लेम मैंने बंद कर दी। इस टाइम पर मैंने जो है पहले मैंने थाइम डाला था, अब थाइम और ओरिगानो मेरे पास दोनों अवेलेबल है। 1-1 टीस्पून जो मैं डाल देती हूँ, इससे बड़ा अच्छा खुशबू आ जाती है। बहुत रिच बनेगी, बहुत अच्छी बनती है ये चिकन। और इसको पराठे के साथ भी, बोटी कबाब है लेकिन इसको आप रोटी के साथ, पराठे के साथ, हर चीज़ के साथ खाओगे। काम करने वालों के लिए तो बड़ा ही मज़े का चीज़ हो जाती है। देखिए इसमें क्योंकि हमें ग्रेवी भी इसी में हमारी सारी पक चुकी है, प्याज बिल्कुल गल चुकी है। अब मैं थोड़ा थोड़ा करके दही ताकि दही इसमें पूरा ख़त्म हो जाए और ये अपना जो है टेस्ट इसमें छोड़ दें।
इसमें जो है मैं 1/4 टीस्पून ये मैंने जो है इलायची का पाउडर पीस के रखा है, इसमें चीनी डाल के। तो हमेशा चिकन में जो अगर तेज़ी हो तो इसमें थोड़ा चीनी डालते हैं, तो ऑलरेडी मेरी शुगर डली है, तो चीनी आधा चम्मच हो गई, ये 1/4 टीस्पून वाटर सिमरी से दोनों मिलके, तो दोनों 1/4 टीस्पून जो है चीनी, 1/4 टीस्पून हमारी जो है वो हो गई क्या कहते हैं इलायची पाउडर। ये वैसे 1/2 टीस्पून का टीस्पून है, तो हो गया ना बराबर। इसमें जो है हम जल्दी जल्दी तेज़ आंच पे इसको बना रहे हैं क्योंकि हमारी ये चिकन तैयार हो चुकी है। चिकन जो है हमारी ये 95% पक गई। अब इसमें ज़रा सा डालेंगे, 2 मिनट इसको रखना है। अब यहाँ पर जो है मैं ये आधा कप जो है मैं हमारा चीज़ डालूँगी, इसमें लाल जमाने पड़ के ये चीज़ चला गया। आधा कप मैंने डाला है, आधा कप जो है थोड़ी देर के बाद डालूँगी ताकि अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए। एट द एंड हम लोग जो है ये मैंने ज़ाफ़रान जो 1/2 टीस्पून मैंने इसको गर्म पानी एक दूध में जो है 1 चम्मच दूध का खाली गर्म करके हल्का सा इसमें ये भिगो के रख दिया था, ये भी मैं इसको डाल देती हूँ। अगर आपके पास ज़ाफ़रान नहीं है तो कोई मसला नहीं है, लेकिन इलायची का पाउडर तो डालें तो अच्छा रहेगा। अब जो है इसमें इस टाइम पर हमारी बारी आ गई, थोड़ी सी हम ऊपर आखिर में चीज़ डालेंगे। अभी हमारा देखें इसका बारबेक्यू फ्लेवर तैयार हो चुका हमारा। अब इसमें हमारी सारी जो है हम इसको निकाल लेते हैं ये कोयले को। इसने बहुत खुशबू छोड़ दी, बड़ी मज़े की खुशबू है। घर में बैठे जो है सीखों का मज़ा, बारबेक्यू का मज़ा खा लें। और इसमें जो है मैंने इसको चूल्हे को खोल दिया, इसको बंद कर रही हूँ और इसमें ये सारी ग्रेवी चली जाएगी। इसको हमने ट्रांसफ़र कर दिया। अच्छी तरह से मिला लें। लास्ट में थोड़ा और चीज़ डालेंगे, आधा कप, और हम डालेंगे अपना फ्रेश क्रीम। ये चिकन बोटी कबाब जो है क्रीमी, ज़ाफ़रानी और जो है चीज़ी, और वह जो बादाम पिस्ते जो कि मैंने डाला था, काजू खोपरा, ये सब चीज़ डाल के बड़ी मज़े की है ये रेसिपी। इसको ज़रूर ट्राई करना। ये मैक्सिकन स्टाइल चीज़ मैंने लिया हुआ है और इसका आधा कप और डाल देती हूँ ताकि जो है ये मज़े का लगे। ये बच्चों को, बड़ों को, हर एज के लोगों को अच्छा लगा। बच्चे तो पागल हो जाएंगे इसको खा के, ठीक है। और इसको अगर टिफिन पे भी दे दो, लंच पे दे दो। देखो आधा कप और मैं डाल देती हूँ। ये हमारा चीज़ हो गया तैयार। इसको जो है 2 मिनट के लिए, क्योंकि अब मैंने चीज़ें डालना शुरू कर दी है ना, अब मैं इसको कवर कर देती हूँ। ऊपर से मैं जब बंद कर दूंगी ना, थोड़ा दम पे रखूँगी, तो मैं ये क्रीम डालूँगी 3 टेबल स्पून। अभी नहीं, ऐसे क्रीम जो है फ़ौरन इसमें जज्ब हो जाएगा। अब इसको मैं बंद कर देती हूँ 2 मिनट के लिए। फिर इसको आपको प्लेट में दिखाएंगे, क्रीम भी लगा हुआ होगा और तैयार हो चुका होगा। हम इसको गार्निश करेंगे अदरक, जूलियन अदरक के साथ बस, और थोड़ा सा धनिया ऊपर डालेंगे। जैसे काम ख़त्म। हमारी इतनी सारी अच्छी चिकन जो है वो रेडी हो गई और 2 मिनट के बाद हम इसको प्लेटर में डाल देंगे। चिकन हमारी माशाल्लाह से रेडी हो चुकी है। चिकन चीज़ी, क्रीमी, मज़े की जो है, बहुत चिकन अच्छी है। चिकन बोटी कबाब, इसको रोटी के साथ खा सकते हैं, नान के साथ भी खा सकते हैं, पराठे के साथ भी खा सकते हैं और ऐसे भी खा सकते हैं क्योंकि ये बोटी कबाब है। देखिए कितनी सारी, लेकिन 3/4 kg थी, बोनलेस, बहुत मज़े की है। इस रेसिपी को ट्राई करना आप। हाँ, मैंने कहा था क्रीम, लेकिन मैं इसलिए क्रीम नहीं डालती, रखा हुआ है करीब से ताकि जिसको डालना वो डाले, क्योंकि आज मुझे ये फूड शेयर करना है। वो जो कि अमेरिकन है वो ज़्यादा मिर्चें नहीं खाते और ज़्यादा ये चीज़ ही नहीं खाएंगे। थोड़ा सा चीज़ मैंने डाल दिया है, इसलिए मैं क्रीम को साइड पे रखती हूँ ताकि हमें डालना हो तो हम डाल सकें। लेकिन क्रीम से भी बहुत मज़ा आएगा अगर आपको डालना हो तो, मैंने इसलिए नहीं डाला। हाँ, ये मैंने चटनी बना के रखी, हरी रेड चटनी, ये सारी कुछ मैंने शुरू कर दिया था क्योंकि मुझसे कंट्रोल नहीं हो सका था। मैं अभी और खा रही हूँ, बहुत मज़े की है। जब बन गई तो डाल, आपका इंतज़ार ही नहीं किया, मैंने शुरू कर दिया। बहुत मज़े का है, आप इसको खा के देखिएगा। इसका मसाला भी बहुत अच्छा है, चिकन भी बहुत अच्छी हो गई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वैसे ही पहले खा चुकी थी बहुत मज़े का है। रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना, अच्छी लगेगी इंशाल्लाह ताला।
तो जल्दी के सब्सक्राइब कर देना, लाइक करना और शेयर करना। और जो है आप जल्दी से शॉपिंग लिस्ट बनाएं और अपने फैमिली को खिलाएं, खुद खाएं और मज़े करें। अल्लाह हाफिज़।